الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من وصى على عياله في النفقة في يوم عاشوراء وصى الله على عياله عليه الصلاة كلها أو كما قال عليه الصلاة والسلام قابل احترام بزرگوں دوستوں اور عزیز ساتھیوں ہم سب جانتے ہیں کہ اسلام اور دین مذہب یہ معتدل ہے اس میں کسی چیز پر شدت نہیں ہے چاہے خوشی ہو یا غمی ہو اور شریعت کا کوئی حکم اس کا مدار خوشی یا غمی دیر کو متعین نہیں کیا گیا ہے بلکہ جو چیزیں ہم تک پہنچی ہیں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے وہ اللہ تعالیٰ کی منشا تھی۔ میں یہ بات اس لیے عرض کر رہا ہوں کہ ہمارا اسلامی مہینہ محرم الحرام سے شروع ہوتا ہے، تو بعض لوگوں کے ذہنوں میں یہ بات ہوتی ہے کہ جب دین اسلام سچا مذہب ہے تو پھر اس مہینے کی ابتدا یا اس مہینے یا اس تاریخ کی ابتدا ایسے مہینے سے کیوں ہوتی ہے جو مہینہ بظاہر غم کا معلوم ہوتا ہے۔ بعض لوگوں کو اشکال ہوتا ہے، جبکہ یہ اشکال غلط ہے۔ اسلامی تاریخ کی ابتدا جس وقت ہوئی، عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا زمانہ تھا، اس سے پہلے کوئی معقول تاریخ کا نظم نہیں تھا۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جو ساتھی تھے انہوں نے کہا کہ امیر المؤمنین، ہمارے خطوط بعض شہروں میں جاتے ہیں، تو کیوں نہ ہماری تاریخ کا انتخاب ہو جائے تاکہ خطوط کب روانہ ہوئے، خطوط کب پہنچے، خطوط کا حکم کب پڑھا گیا اور خطوط کے حکم پر کب عمل ہوا۔ یہ رائے عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بڑی پسند آئی۔ انہوں نے کہا صحابہ مجھے رائے دو کہ کب سے ہمیں تاریخ کی ابتدا کرنا ہے، بنیاد کیا ٹھہرانا ہے۔ تو بعض صحابہ نے کہا کہ جس دن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش ہے اس دن سے ہم تاریخ کی ابتدا کرتے ہیں۔ بعض صحابہ نے یہ کہا کہ جس دن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نبوت ملی اس دن سے ہم اسلامی تاریخ کا آغاز کرتے ہیں۔ بعض صحابہ نے یہ کہا کہ جس دن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت کی اس دن سے ہم اسلامی تاریخ کا آغاز کرتے ہیں۔ ابتدائی دو چیز میں تو حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ کہہ کر رد کر دیا کہ پیدائش میں اور نبوت کے سال ملنے میں عموماً اختلاف ہے، لہذا اختلافی چیز کو ہم بنیاد نہیں بنا سکتے، اسلامی تاریخ کی ابتدا نہیں کر سکتے۔ پھر بات ہجرت پر آ کر ٹھہری کہ ہاں ہجرت میں سب کا اتفاق ہے، سب کو پتہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کب ہجرت کی، اور ہجرت کا سال اسلام کے لیے ایسا رہا ہے گویا کہ دین اسلام کو وہاں سے فروغ ملی، تو کیوں نہ ہمیں ہجرت کے سال سے اسلامی تاریخ کی ابتدا کرنی چاہیے۔ تو یہ مقصد تھا محرم الحرام کے ابتدا کرنے کا۔ اور عام طور سے محرم الحرام کے جو ایام ہیں، جو اسلامی 12 مہینے ہیں،
वो ज़माने जाहिलियत में भी इन्हीं एतबार से महीने शुरू हुआ करते थे। उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह तआला ने उस तरतीब को बाकी रखा, सिर्फ इब्तिदा ये की कि जिस वक्त से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिजरत की तो वहाँ से इस्लामी तारीख को बुनियाद बनाकर मुहर्रम हराम को पहला महीना करार दिया। ये मकसद हरगिज़ नहीं था कि इस महीने में करबला का वाक़या हुआ, ये मकसद हरगिज़ नहीं था। और हम ही हरगिज़ ना सोचें कि इस्लामी साल का आगाज़ ऐसे दोनों से शुरू होता है, ऐसे महीने से शुरू होता है जिस महीने में सबसे दर्दनाक वाक़या करबला का पेश आया, हम ये ना सोचें। इसलिए कि इस्लाम में इन चीज़ों का कोई मदार ही नहीं है, कोई बुनियाद ही नहीं है। तो एक तारीख से हमारी इस्लामी तारीख का आगाज़ होता है मुहर्रमुल हराम, लेकिन हम तारीख पढ़ें तो वो दिन भी ऐसा है कि जिस शख्स ने इस्लामी तारीख का आगाज़ किया उसी शख्स का इंतकाल भी एक मुहर्रमुल हराम ही को हुआ। तो बड़ा अजीब वाक़ है। फिर आप आगे गुजरे, आगे बढ़े तो फिर करबला का सानिहा हमारे सामने है। करबला का भी मुस्तकिल एक लंबा चौड़ा तफसीली वाक़ है। उस वाक़े से हमें ये बात निकालना है कि हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु इनके बच्चे भी शहीद हुए, इनके भाई भी शहीद हुए, गोया के इनका ख़ानदान कुर्बान हुआ। किसके लिए? सिर्फ अल्लाह के लिए। आज हमारे लिए मुश्किल है अल्लाह के लिए, दीन के लिए, इस्लाम के लिए कुछ वक्त कुर्बान कर दें, बहुत मुश्किल है। लेकिन हम अकाबरीन का वाक़ात उठा कर देखें तो उन्होंने वक्त तो नहीं बल्कि इससे भी आगे बढ़कर उन्होंने अपनी जानों को और अपने ख़ानदानों तक को अल्लाह के राह में कुर्बान कर दिया। बड़ी अफसोस की बात है कि हमसे वक्त मांगा जाता है तो हम वक्त नहीं दे पाते। ये महीना इस बात की दावत देता है, हमें जोड़ता है कि जिस वक्त दीन इस्लाम जिस चीज़ का तकाजा हमसे करे हम उसको लब्बैक कहते हुए आगे बढ़कर उसे कबूल करें। ये इस महीने का तकाजा है। और फिर इस्लाम के दुश्मनों ने इस तकाजे को समझा नहीं बल्कि मोमिनीन के चेहरों को मोड़कर और मोमिनीन को दीन इस्लाम से हटाने के लिए जो असल मकसद था उसे छोड़कर दूसरे मकासिद पर हमें डाल दिया। अभी ताज़िये सवारी ये क्या है? ये सब वही रास्ते हैं कि जो काम करने के हमें हुक्म दिए गए वो काम तो हम नहीं कर रहे और जिस काम से हमें रोका गया हम उस काम में लगे। हमारे शहर धुलिया का ये हाल है कि बाज़ लोग ताज़ियों का निज़ाम शुरू किए, बाज़ लोगों ने सवारियां उठाना शुरू किया, करने वालों का कोई इस्लाम से ताल्लुक नहीं लेकिन मजमे की तादाद बढ़ाने वाले, तमाशा देखने वाले, चौराहों पर खड़े रहकर हंसी मजाक करने वाले मुसलमान भाई। मैं ये नहीं कहता कि उठाने वाले हमारे हैं, ताज़िया बनाने वाले मुसलमान हैं, सवारियों की गश्त कराने वाले मुसलमान हैं, बाग बनाने वाले मुसलमान हैं, मैं ये नहीं कहता। हाँ मैं ये ज़रूर कहूँगा कि उठाने वाले हम तो नहीं हैं लेकिन तमाशाई बनने वाले हम लोग हैं, चौराहों पर खड़े रहकर देखने वाले हम लोग हैं, हंसी मजाक करने वाले हम लोग हैं, इनके पीछे गश्त करने वाले हो हल्ला करने वाले मुसलमान हैं। नबी के ख़ानदान का मजाक बना के रखा है, करबला के वाक़े को मजाक बना के रखा है। इस वाक़े ने हमें जो इबरत दी, जो दावत दी, उस दावत के मकसद को हमने फौत कर दिया, हम भूल गए।
और गैरों ने जो तरीका हम हमारे अंदर डाल दिया उसे अपना लिया। अब इतनी खतरनाक ये वाहियात तबाहियात है कि हमारे नौजवान नस्लें नमाजों तक को फौत कर देती हैं, बस भाग रहे हैं ढोल टाचे दाशे के पीछे, भाग रहे हैं बाप के पीछे, इन्हें कोई समझाने वाला नहीं है ना, ये समझने के लिए तैयार है। सिर्फ एक वाहिद रास्ता है कि वालिदैन अपने बच्चों को समझाएं, हलाल हराम की तमीज़ इनके जहनों में बैठाए, बिदात खुराफात इनके जहनों में डालें। आज नहीं डालेंगे, इनकी उम्र पुख्ता हो जाएंगी, इनके जहन मजबूत हो जाएंगे, फिर यही बच्चे जिनके लिए आप सारी ज़िंदगी निशावर कर दोगे, जब इन बच्चों से आप बुढ़ापे में सुकून के दो पल मांगोगे और इन बच्चों से तकाजा करोगे बेटा मुझे उठा कर बैठाओ, इन बच्चों से आप तकाजा करोगे बेटा मेरे लिए पानी ला कर दो, इन बच्चों से आप तकाजा करोगे मेरे लिए दवा, मेरे लिए अस्पताल का इंतज़ाम करो, तो फिर जब इन बच्चों के जहन मजबूत हो चुके दीन इस्लाम के खिलाफ, तो क्या ये वालिदैन की खिदमत करेंगे? फिर ऐसी हालत में वालिदैन रोते हैं कि हमसे बड़ी भूल हुई, हमने इन बच्चों की तरबियत नहीं की। तो इसीलिए ऐसे खुराफात से, ऐसे नाजायज चीज़ों से रोकना ही हम वालिदैन की जिम्मेदारी है, हम सख्ती से मना करें। इन्हें वाकया करबला इनके सामने बयान करें कि कितना दर्दनाक ये वाकया है। और फिर इसका ये मकसद भी नहीं कि अगर हमने वाकयात को सुन लिया या वाकयात का इल्म हमें है या जिनकी शहादतें हुई उनका ताल्लुक किस नबी से है, अगर हम ये वाकयात सुन लेते हैं तो अब ये भी नहीं कि अब हमारे गिरेबान को फाड़ा जाए, हमारे सीनों पर चाकू मारे जाए, हमारी पीठ पर तलवारें रगड़ी जाए, हमारे सरों पर खंजर चीरे जाए, अब ये भी नहीं करना। ये भी इस्लाम हमें सिखाता है, ये भी इस्लाम मजहब नहीं है। बाज लोगों ने इस करबले के वाक़े में इतना इफराद किया कि गिरेबान तक फाड़ना शुरू किया। पूछा गया क्या मामला है, कहा बहुत गम है हमें, खानदान नबी के साथ ऐसा मामला हुआ, बड़ा गम है। अल्लाह के नबी के नवासों को काटा गया दरिंदों की तरह, हमें गम है। अब बाज लोगों ने इतनी तफरीद की कि उन्होंने उस वाक़े करबला को चौराहों पर घुमा घुमा कर तमाशा बनाना शुरू कर दिया। जबकि मैंने शुरू में कहा कि इस्लाम मजहब ये नाम है एतदाल का, इस्लाम मजहब ये नाम है दरमियानी चाल का, ना इफराद करनी है ना तफरीद करनी है, बस ऐसे मामलात में शरीयत का क्या हुक्म है। तो शरीयत हमें हुक्म देती है आशरे का दिन, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसका अहतमाम किया है, इसकी ताज़ीम की है, आपने फरमाया रोज़े रखो, हमसे रोज़े नहीं रखे जाते, आपने फरमाया आशरे के दिन अपने दस्तरखान को कुशादा करो, हम कुशादा नहीं करते। जबकि रोज़े की फजलत अहादीस में ऐसी आई है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जिस वक्त तो रमज़ानुल मुबारक के रोज़े फ़र्ज़ हुए तो उससे पहले आशूरे के रोज़े इस उम्मत के लिए फ़र्ज़ थे, लेकिन जैसे ही रमज़ानुल मुबारक के मुबारक रोज़े फ़र्ज हुए तो आशूरे के रोज़े की फजीलत को मंसूख कर दिया गया। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हर साल आशूरे के रोज़े को रखा और आपकी वफ़ात के एक साल पहले आपको ये इल्म हुआ कि यहूद व नसारा भी आशूरे के रोज़े रखते हैं शुक्राने के तौर पर, तो आप अलैहिस्सलाम ने कहा कि हम यहूद व नसारा से ज़्यादा बढ़कर हैं कि हम रोज़े रखें। फिर आपने फरमाया कि जब यहूद व नसारा आशूरे की जो रोज़ा रखते हैं तो उम्मत को ये पैगाम दिया, उम्मत को ये दावत दी कि यहूद व नसारा के अमल में मुशाबहत गुनाह में तो जायज़ भी नहीं, इसी तरीके से अमल में मुशाबहत से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नेक कामों में भी रोका है। और यूँ फरमाया कि अगर मेरी उम्मत रोज़ा रखना चाहे आशूरे के दिन की तो या तो एक दिन पहले उसके मिला ले,
9-10 कर ले या फिर 10-11 कर ले, ताकि यहूद और नसारा के रोज़ों के साथ हमारी मुशाबहत ना हो जाए। तो नबी तो इबादत में भी दूसरी कौमों से मुशाबहत से मना करते हैं, और हम खुराफात में उनकी मुशाबहत में मिली हुई। इसीलिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन तशब्बह बिकौमिन फहुवा मिन, जो कौम, जो शख्स जिस कौम की रविश इख्तियार करेगा, जिस कौम की शक्ल और सूरत इख्तियार करेगा, वो उन्हीं में से। सिर्फ लेबल मुसलमानों का लगा हुआ है बस। तो हम रोज़े रखें, 9 तारीख का रखें या 10 तारीख या 10 या 11। अल्लामा नौशा कश्मीरी रहमतुल्लाह अलैह ने आशूरे के रोज़े की 3 किस्में बयान फरमाई। पहली किस्म ये कि 9 को भी रखें, 10 को भी रखें, 11 को भी रखें। दूसरी किस्म ये बयान फरमाई है कि 9 को रखें, 10 को रखें, या 10 को रखें, 11 को रखें। 2 किस्म होगी। पहली किस्म 9 को भी रखें, 10 को भी रखें, 11 को भी रखें, इसको सबसे अफजल करार दिया 3 दिन, अल्लामा नौशा कश्मीरी रहमतुल्लाहि अलैह। दूसरी किस्म 9 को रखें और 10 को रखें, या 10 को रखें और 11 को रखने, ये दूसरी किस्म। और तीसरी किस्म जो 9 और 11 को नहीं रख सकते, 1 दिन का रोज़ा रख सकते किसी मजबूरी के तहत, तो वो 1 दिन का रोज़ा रखें। अगरचे उलमा ने इसे मकरूह करार दिया है, लेकिन अगर कोई मजबूरी है, कोई परेशानी है, कोई दिक्कत है, 2 दिन के रोज़े नहीं रख सकता, तो 1 दिन रोज़ा ज़रूर रखें आशूरे का दिन। और अगर अल्लाह ने ताकत दी है, कुदरत दी है, तो आप 3 दिन रोज़ा रखें। नहीं 3 दिन रोज़ा रख सकते हैं, तो 10 के साथ कोई ना कोई 1 तारीख पहले या 1 तारीख बाद वाली ज़रूर रखें। ये इस महीने के करने के काम है। दूसरा हुक्म अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये है कि आशूरे के दिन अपने दस्तरखान को कुशादा करो। अब कुशादा करने का मकसद और मतलब ये भी नहीं है कि मुसल्लम ही बनाया जाए, बिरयानी ही पकाई जाए, नए डिश ही दस्तरखान पर मौजूद हो, ये मकसद नहीं है। मकसद ये है कि आम दिनों के एतबार से हमारे दस्तरखान कुछ अलग हो, कुछ बेहतर हो। अगर हमारा मामूल है खिचड़ी बनाने का हर रोज़, तो आशूरे के दिन हम दाल खाना बना लें। रोज़ दाल खाना बनाने का मामूल है तो सालन बना लें, या कोई चीज़ का इजाफा हम कर लें, या चलते चलते फल फ्रूट लेकर बच्चों में दे दें। ये मतलब इसका है, ये हरगिज़ नहीं है। इसलिए कि अगर ये मतलब समझा जाए तो फिर ये खुलासा निकलेगा कि इस्लाम भी हमें कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा खर्च करने का हुक्म देता है। इसका मतलब ये नहीं है भाई, कुशादा और उसत का मतलब ये है कि कुछ ना कुछ बढ़ोतरी ज़रूर हो जाए। फिर आपने फरमाया कि जो आशूरे के दिन अपने आयाल पर नफके में वसात करेगा, तो अल्लाह ताला सारे साल उसके माल व ज़र में बरकत अदा फरमाएगा। अबू सुफियान रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, जर्रबना हो कज़ालिक, हमने इसी तरीके पर अमल किया और इस अमल पर हमने तजर्बा करके मालूम किया कि ऐसा ही होता है। तो ये करने वाले हमारे अमाल हैं, हम ये करें। जिस काम से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नाराज़ होते हैं, अल्लाह नाराज़ होता है, तो हम ऐसे काम से